क्या कभी आपने सोचा हमारी हड्डियों में से चटकने की आवाज क्यों आती है? ये पट पट पटाखे क्यों फूटते हैं? तो देखो, हमारे हड्डियों में ज्वाइंट होते हैं और इन ज्वाइंट के बीच में एक चिपचिपा और गाढ़ा सा लिक्विड होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इस लिक्विड का काम होता है हमारे हड्डी के बीच में मोमेंटम और फ्लेक्सिबिलिटी बनाए रखना, और साथ ही साथ यह लिक्विड हमारे हड्डियों के बीच में फ्रिक्शन को रोकता है। लेकिन हम जब कोई फिजिकल एक्टिविटी करने लगते हैं या फिर अपनी हड्डियों खींचने लगते हैं तो इन ज्वाइंट के बीच में जो लिक्विड होता है उसमें एयर बबल बनने लगते हैं, और जब ये एयर बबल बनते हैं और फूटते हैं तो पट पट चटकने की आवाज आती है। लेकिन कुछ लोग बोलते हैं कि हड्डी चटकाने से हड्डियां कमजोर हो जाती, पर ऐसा कुछ नहीं है। बिंदास चटकाओ, और आप बिंदास वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि आपके सपोर्ट से वीडियो करने लगा दूंगा भाई।